कि मैग्नेट सिर्फ फ्रिज पर चिपकते हैं, तो एक कॉपर पाइप में एक मैग्नेट को गिरा कर देखिए। साइंस मैजिक के लिए तैयार है? चलो आपका दिमाग घुमाते हैं। एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेट लो, एक थिक कॉपर पाइप लो, या एक एल्यूमिनियम पाइप भी चलेगा। मैग्नेट को इसमें डालो और देखो, तेजी से नीचे जाने के बजाय यह ऐसे रेंगता है जैसे शहद में चल रहा हो। तो क्या हो रहा है? जब मैग्नेट गिरता है तो यह पाइप में इलेक्ट्रिक करंट्स बनाता है। इन्हें एडी करंट्स कहते हैं। ये करंट्स अपना खुद का मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं, जो गिरते हुए मैग्नेट को धक्का देता है। ये लेंजेस लॉ की वजह से होता है, इसलिए यह धीमा हो जाता है। कोई छिपे हुए तार नहीं, कोई कैमरा ट्रिक्स नहीं, बस फिजिक्स का जादू। अगली बार जब कोई कहे कि साइंस बोरिंग है, तो उन्हें यह दिखाओ। क्या आप इसे